की वीडियो में दोस्तों हम देखने वाले हैं मीशो से रिसीव हुआ एक और पार्सल जो कि मुझे रिसीव हुआ है सिर्फ अंडर 450 रुपीज़, बहुत ही बजटेड रेंज में। और आप देख सकते हैं इसका दुपट्टा कितना प्यारा है एंड इसके सूट पे जो हैंड वर्क हो रखा है, ये कढ़ाई है, ये प्रिंटेड वर्क नहीं है। और इसके बाजू पे एंड नेक पे पूरा वर्क है और पूरे सूट पे भी छोटे-छोटे फूल बन रखे हैं एंड दुपट्टा आप देख सकते हो, इसका लुक ही चेंज कर दे रहा है। सो वी कैन गो फॉर सच पीस फॉर नवरात्रि एंड प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।